दोस्तों इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप अपने स्मार्टफोन के किसी भी तरह की कोई भी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम को आप खुद से ठीक कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन का टच काम नहीं कर रहा अच्छे से, स्पीकर से कम आवाज़ आ रही है, आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, लैग करने लगता है, हैंग करता है, आपके फ़ोन की स्पीकर से कम आवाज़ सुनाई दे रही है और भी बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जिन्हें आप खुद से घर बैठे अपने स्मार्टफोन में खुद से आप ठीक कर सकते हैं। तो जानने के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों। सारी चीज़ें मैं स्टेप बाय स्टेप अपने स्मार्टफोन में आप सभी को करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों उसके लिए आप सभी को एक सीक्रेट एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है हीरो क्लीनर रिपेयर सिस्टम फॉर एंड्रॉइड। वैसे मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया, आप वहां से भी इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद ये एप्लीकेशन आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन होगी जिसका इंटरफेस आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करनी है जो मेमोरी का आइकन आप देख रहे हैं, एसडी कार्ड का आइकन। आप इस एसडी कार्ड वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपके फ़ोन की सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। रैंडम एक्सेस मेमोरी कितनी है, रैम कितनी है, सिस्टम स्टोरेज कितना यहाँ पे लिया हुआ है, यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज आपका कितना है। यहाँ पे आप ओपन पे क्लिक करेंगे तो ओपन करके भी आप यहाँ से सारी चीज़ें देख सकते हैं, जहाँ पे आपके ऐप डाटा वगैरह सारी चीज़ें आपको कैश फाइल वगैरह आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ से आप क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है इस एप्लीकेशन की वो यहाँ पे बीच में आप देख सकते हैं। इस सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी सेटिंग आपको देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले, मल्टी टच, फ्लैश लाइट, लाउड स्पीकर, ईयर प्रॉक्सिमिटी, लाइट सेंसर, यहाँ पे वाइब्रेशन, वॉल्यूम अप बटन, वॉल्यूम डाउन बटन। तो इस तरीके से आपको बहुत सारी सेटिंग मिल जाती है। अब दोस्तों होता क्या है, आपके फोन में कोई भी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होती है जिसके बारे में आपको पता नहीं चलती और आप क्या करते हैं, आप सोचते हैं वो खराब हो चुकी है, अच्छे से काम नहीं कर रहा है और आप अपने स्मार्टफोन को सर्विस सेंटर ले जाते हैं, मोबाइल सर्विस सेंटर ले जाते हैं बनवाने के लिए। तो दोस्तों बनवाने से पहले आपको इस एप्लीकेशन से एक बार अपने स्मार्टफोन में चेक कर लेना है कि वो चीजें काम कर रही है या नहीं कर रही है। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों अगर यहाँ पे मैं फ्लैश लाइट पे क्लिक करूँ तो मेरे फ़ोन का जो फ्लैश लाइट है वो ऑन होनी चाहिए। जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन का जो फ्लैश लाइट है ऑन हो गई, यानी कि जो मेरे फ़ोन का जो फ्लैश लाइट वाली सेटिंग है ये ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन टिक यहाँ पे लग चुकी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और भी इसी तरीके से बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जैसे वाइब्रेशन। अब जैसे ही मैं वाइब्रेशन पे क्लिक करूँगा मेरा फ़ोन यहाँ पे वाइब्रेट कर रहा है, यानी कि यहाँ भी ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आपका फ़ोन पहले वाइब्रेट नहीं कर रहा था लेकिन इस एप्लीकेशन में आपका फ़ोन वाइब्रेट कर रहा है, इसका मतलब आपकी फ़ोन के सेटिंग के अंदर कोई प्रॉब्लम है, आपके फ़ोन के सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम है, आपको फ़ोन को अपडेट करने की ज़रूरत है, वो आपको अपने स्मार्टफोन में चेक करनी होगी। उसके बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन का ईयर स्पीकर भी आप चेक कर सकते हैं। जो हमारे फ़ोन में कॉल आती है तो हम बातें करते हैं तो इस वाले स्पीकर से हमारे कानों में सुनाई देती है। इस स्पीकर को भी आप चेक कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे वॉल्यूम फुल कर देता हूँ। यहाँ पे आप जैसे ही ईयर स्पीकर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से साउंड आ रही है, आपको शायद सुनने को ना मिले क्योंकि यहाँ से धीमी साउंड आती है। जब हम कॉल पे बातें करते हैं तो यहीं से हमारे कानों में आवाज़ जाती है। तो मेरे स्पीकर से यहाँ आवाज़ आ रही है, मतलब कि ये ठीक है। चलिए उसके बाद दोस्तों आप यहाँ लाउड स्पीकर भी चेक कर सकते हैं। जो मेन स्पीकर होती है नीचे वाली जिससे हम गाना वगैरह सुनते हैं उस पर भी आप चेक कर सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं साउंड आ रही है, यानी कि हमारे फ़ोन का स्पीकर भी ठीक है। तो इस तरीके से जितने भी ऑप्शंस है आप सभी को एक एक करके चेक कर सकते हैं। अगर पहले वो ऑप्शंस काम नहीं कर रही थी, जैसे स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रही थी, फ्लैश लाइट नहीं जल रही थी, लेकिन इस एप्लीकेशन को यूज करने के बाद जल रही है, आवाज़ आ रही है, इसका मतलब आपके फ़ोन में कोई भी खराबी नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं है। बस आपको अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट करने की जरूरत है या आप अपने फ़ोन के सेटिंग को चेक कर सकते हैं। ऐसे दोस्तों इस एप्लीकेशन में और भी बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं, लेकिन जो मुझे सबसे अच्छी लगी इस एप्लीकेशन की खास बात वो है ये वाली सेटिंग। यहाँ से आप अपने फ़ोन की सारी चीज़ों को यहाँ पे चेक कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। डिस्प्ले, यहाँ पे मल्टी टच, फ्लैश लाइट, लाउड स्पीकर, ईयर स्पीकर, लाइट सेंसर, इस तरीके से आप अपने फ़ोन के सारी सेटिंग्स को आप यहीं से एक बार चेक करके आप कंफर्म कर सकते हैं कि वाकई में मेरे फ़ोन की ये यहाँ पे जो इस स्पीकर है इसमें कोई प्रॉब्लम है या फ्लैश लाइट में कोई प्रॉब्लम है। आप इजीली इस एप्लीकेशन से पता कर सकते हैं। सो आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में किसी तरह का कोई भी सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमें पूछ भी सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे आने वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।